हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू विद एजुकेटर। आज हम विलियम वर्ड्सवर्थ की पोएम द फाउंटेन ए कन्वर्सेशन पढ़ेंगे। चलिए फ्रेंड्स, पहले हम इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। द फाउंटेन ए कन्वर्सेशन विलियम वर्ड्सवर्थ की मैथ्यू पोएम है। इसको विलियम वर्ड्सवर्थ ने जर्मनी के गूसलर शहर में 1799 में कंपोज किया है। इस पोएम को 1800 में पब्लिश किया गया है। इस पोएम में 72 लाइन्स हैं। इसको 18 स्टैंजर में डिवाइड किया गया है। एवरी स्टैंजर 4 लाइन्स। इस पोएम को कन्वर्सेशन फॉर्म में लिखा गया है। यह पोएम कन्वर्सेशन फॉर्म में है। पोएम के जो 18 स्टैंजा हैं उनमें स्टार्टिंग के 8 स्टैंजा में पोइट बोल रहे हैं और लास्ट के 10 स्टैंजा में मैथ्यू बोल रहे हैं। स्टार्टिंग के 8 स्टैंजा में पोइट और मैथ्यू ओक ट्री के नीचे फव्वारे के पास लेटे हुए हैं। मैथ्यू और पोइट एक दूसरे के क्लोज फ्रेंड हैं और वे एक दूसरे से फ्रैंक होकर बातें कर रहे हैं। पोइट 29 साल का है और मैथ्यू 72 साल का बूढ़ा है। यहाँ पोइट मैथ्यू को एक गाना गाने के लिए कहता है। लास्ट 10 स्टैंजा में मैथ्यू पोइट से कहता है कि आनंद के वर्तमान अवसर पर उसे केवल अपनी जवानी के वे दिन याद आ रहे हैं जब वह उसी फव्वारे के नीचे लेटा रहता था। इतना कहकर मैथ्यू की आंखों में आंसू आ जाते हैं। जवानी के सुखों को याद कर मैथ्यू खुश हो जाता है और कहता है कि बूढ़े लोग अपने सुखी अतीत को याद करके खुशी का अनुभव करते हैं, खुशी महसूस करते हैं। जो ब्लैकबर्ड होती है वो हरे पेड़ पर रहती है। काली चिड़िया जो हरे पेड़ पर रहती है वह जब चाहे अपना मधुर गीत शुरू कर सकती है और अपनी इच्छा से ही उसको बंद कर सकती है। उस पर प्रकृति के नियम लागू नहीं होते। प्रकृति के नियमों के मनुष्य जो है वह प्रकृति के नियमों के विरुद्ध ही रहना चाहता है। वह प्रकृति के नियमों में बंधा हुआ नहीं रहना चाहता। और फिर मैथ्यू पोइट को अपना चर्च की घड़ी और घंटी वाला गीत सुनाता है। चलिए फ्रेंड्स, पोएम स्टार्ट करते हैं। वी टॉक्ड विद ओपन हार्ट एंड टंग, affectionate and true, a pair of friends, though I was young, and Matthew 72. पोइट कह रहा है कि मैं और मैथ्यू एक दूसरे से खुले हृदय से फ्रैंक होकर बातें कर रहे थे। वे दोनों पोइट और मैथ्यू एक दूसरे से प्रेम और निस्वार्थ भाव से बातें कर रहे थे। इस समय पोइट 29 साल का है और मैथ्यू 72 साल का बूढ़ा है। फ्रेंड्स, कुछ क्रिटिक्स मानते हैं कि मैथ्यू इमेजिनरी कैरेक्टर है, लेकिन कुछ क्रिटिक्स यह मानते हैं कि यह विलियम वर्ड्सवर्थ के ओल्ड स्कूल मास्टर हैं। We lay beneath is spreading oak, beside a moses seat, and from the turf a mountain broke and gurgled at our feet. दोनों फ्रेंड्स पोइट और मैथ्यू फैले हुए ओक के पेड़ के नीचे काई लगी हुई सीट के बगल में लेटे हुए थे। उनके पैरों के पास ही एक घास से ढका हुआ फव्वारा था जो बबल बबल की आवाज़ से ऊपर से नीचे गिर रहा था। Now Matthew said, I'll let us match this water's pleasant tune with some old border song or catch that suits a summer's noon. पोइट मैथ्यू को कहते हुए कि हे मैथ्यू, हम इस फव्वारे की धुन से मेल खाता हुआ कोई सीमावर्ती प्रदेशीय गीत गाएं जो गर्मी की दोपहरी में गाया जा सके। और ऑफ द चर्च क्लॉक एंड द चाइम्स सिंग हियर beneath the shade that half made think of witty rhymes which you last April made। या फिर ओक वृक्ष की छाया के नीचे
चर्च की घड़ी तथा घंटी से संबोधित वह गीत गाएं जिसे तुमने पिछली अप्रैल को बनाया था, जो अत्यधिक कल्पनापूर्ण और आकर्षक तुकबंदी वाला है। In silence Matthew lay and eyed the spring beneath the tree, and thus the dear old man replied, the grey-haired man of glee. मैथ्यू ने शांतिपूर्वक लेटे हुए पेड़ के नीचे उस फव्वारे की ओर देखा और उस सफ़ेद बालों वाले प्रसन्नचित बूढ़े ने उत्तर दिया, No check, no stay. This streamlet fears how madly it goes. 'Twill murmur on 1,000 years and flow as now it flows. इस फव्वारे में कोई बाधा, कोई रुकावट नहीं है। देखो यह कितने आनंद से ऊपर की ओर उबल उबल कर आ रहा है और इसका पानी इसी प्रकार ऊपर को आता रहेगा। इसी प्रकार यह फव्वारा हजारों वर्षों तक कलकल की आवाज़ करता ही रहेगा। And here on this delightful day, I cannot choose but think how oft, if curious man, I lay beside this fountain's brink. और यहाँ इस सुहाने दिन में मैं केवल यही बात सोच सकता हूँ कि जब मैं एक बलवान युवक था तब भी मैं इस फव्वारे के किनारे लेटा करता था। My eyes are dim with childish tears. My heart is idly stirred. From the same sound is in my ears, which in those days I heard. मैथ्यू पोइट से कहता है कि अपने बीते दिनों के सुखों को याद करके मेरी आंखों में बच्चों की तरह मूर्खतापूर्ण आंसू आ गए हैं। इसका कारण यह है कि इस समय मैं उसी फव्वारे की आवाज़ सुन रहा हूँ जिसे मैं अपने बीते दिनों में सुना करता था। Thus fares it still in our decay, and yet the wiser mind mourns less for what age takes away than what it leaves behind. मैथ्यू कहता है कि बुढ़ापे में हमेशा ऐसा ही होता है कि हम जीवन के बारे में सब कुछ जानते हुए भी हमारा मन अपने अतीत बीते दिनों पर कम और वर्तमान पर अधिक दुखी होता है। The blackbird amid leafy trees, the lark above the hill, let loose their carols when they please, are quiet when they will. पेड़ों की हरी पत्तियों में रहने वाली और पहाड़ों पर उड़ने वाली लार्क चिड़िया जो होती हैं वह अपनी इच्छा के अनुसार ही अपने मधुर गीत को शुरू कर देती हैं और अपनी इच्छा से ही उसे बंद कर देती हैं। With nature never do they waste a foolish stripe
they see as happy youth, and their old age is beautiful and free. Blackbird, काली चिड़िया, प्रकृति ब्लैकबर्ड को प्रकृति के विरुद्ध कोई संघर्ष नहीं करना पड़ता। वे एक सुखी जीवन व्यतीत करती हैं। उनके लिए उनकी जवानी और बुढ़ापा दोनों ही सुंदर व स्वतंत्र हैं। उनके लिए उनकी जवानी व बुढ़ापा दोनों ही सुंदर और स्वतंत्र हैं, क्योंकि वह अपनी इच्छा के अनुसार कार्य करती हैं। उन पर प्रकृति के नियम लागू नहीं होते। But we are pressed by Havila and often glad no more. We wear a face of joy because we have been glad of yore. लेकिन हम मनुष्य हमेशा इच्छाओं के नियमों से बंधे रहते हैं, इसलिए हम कभी खुश नहीं रह सकते। हमारे चेहरे पर खुशी तब ही आती है जब हम अपने बीते हुए सुख के दिनों को याद करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली नई वीडियो मिले आपको सबसे पहले। इफ देयर बी वन हु नीड बेमॉन हिज काइंड डर्ट लेड इन अर्थ द हाउस होल्ड हर्ट्स दैट वर हिज इट इज़ द मैन ऑफ मिर्थ। जब किसी व्यक्ति के रिश्तेदारों को कब्र में दफना दिया जाता है तब वह उनके लिए दुखी होता है। जो व्यक्ति अपने वर्तमान समय में खुश होते हैं, सुखी होते हैं, फिर वह अपने परिवार के सदस्यों, अपने प्रियजनों की मृत्यु पर दुखी होते हैं, जिनसे वह बहुत प्यार करता था। माई डेज, माई फ्रेंड, आर ऑलमोस्ट गॉन. My life has been approved, and many love me, but by none am I enough beloved. फिर मैथ्यू पोइट को एड्रेस करते हुए कहता है कि ओ फ्रेंड, मेरा जीवन समाप्त हो चुका है। मेरे इस जीवन में लोगों ने मेरी तारीफ भी की और बहुत से लोग मुझे पसंद भी किया करते थे, लेकिन मेरी लाइफ में मुझे प्यार करने वाला अब कोई नहीं रहा। नाउ बोथ हिमसेल्फ एंड मी ही wrongs the man who thus complains. I live and sing my ideal songs up on these happy plans. मैथ्यू कहता है कि यदि कोई व्यक्ति यह अफसोस करे कि मैथ्यू को कोई प्यार करने वाला नहीं है, तो वह व्यक्ति मेरे और अपने दोनों के साथ ही अन्याय कर रहा है। मैं अपना जीवन संतोष के साथ व्यतीत कर रहा हूँ। इन सुहाने मैदानों में मैं मस्ती के गीत गाता हूँ। एंड मैथ्यू फॉर द चिल्ड्रन डैड, I will be a son of thee. At this he grasped my hand and said, Alas, that cannot be. पोइट मैथ्यू से कहता है कि हे मैथ्यू, मैं तुम्हारे मरे हुए पुत्रों की जगह तुम्हारे पुत्र की तरह ही तुम्हारे साथ रहूँगा। परंतु मैथ्यू पोइट का हाथ दबाते हुए शोक से कहता है कि मैं तुम्हारी यह बात नहीं मान सकता। We rose up from the fountain side and down the smooth descent on the green ship track did we glide, and though the wood we went. फिर हम दोनों, मैं और मैथ्यू, फव्वारे के पास से खड़े हो गए। हरी घास से ढके हुए भेड़ के चलने से बने रास्ते से धीरे धीरे नीचे उतर गए। And ere we came to Leonard Rock, he sang those witty rhymes about the crazy old church clock and Belvedere chimes. लेकिन इससे पहले कि हम लेबार्ड रॉक पहाड़ी चोटी के पास पहुँचते,
मैथ्यू ने अपना चर्च की घड़ी और बेहिसाब बजने वाली घंटी वाला परिहासपूर्ण तुकबंदी वाला अपना गीत गाना शुरू कर दिया था। आई होप फ्रेंड्स यह वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको पोएम समझ आई हो तो वीडियो को लाइक कर आगे शेयर कर दें। थैंक यू सो मच।